हाय दोस्तों, आप सब कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। ये रहा 6283 IC एम्पलीफायर। ये होम थिएटर की तरह बना रखे हैं, नॉर्मली है। और इसमें हमें कनेक्शन करना है। एक तो वॉल्यूम का कस्टमर ने तोड़ दिया है और इसमें एक प्लेट लगानी है हमें नया। और इसका स्पीकर खराब था तो हम इसकी वायरिंग करके आपको दिखाते हैं। चलो इसको उतारो, ये लाल वाला लगाओ इसमें सीधा। गरम है ना? चालू है? चालू है। अच्छा, हिल गया था। $45 के इसमें चाहिए था, लेकिन हम लगा रहे हैं 100 का ही लगा रहे हैं। एक रेजिस्टेंस होगा, वो रहा रेजिस्टेंस, निकाल के उसी में लगाओ वहीं पे ना। ये इनपुट ऑडियो का होगा। ये बिट साफ कर लो थोड़ी सी। हाँ, अब बीच वाले में वो पीला वाला दोनों लगाना। ये दोनों पीला जो कटा हुआ है। हो गया। ये ग्राउंड हो गया, बीच वाला नीला वाला। हाँ, ये नीला वाला ग्राउंड है। तो सही है, वो तो जुड़ा हुआ है। ये नीला, हाँ नीला वाला, हाँ वो ग्राउंड है। वो फैल जाता है एकदम हल्के से। दोस्तों, इसका पूरा कनेक्शन हो चुका है। अब एक बार हम इसको इसको लाइन देके देखते हैं क्या कंडीशन है इसका। ये रहा इसका AC कोड। और ये हमारा बोर्ड है। देखो, लाइट ओके, कनेक्शन हो गया है। अब इसको हम इसमें स्पीकर जोड़ दें। स्पीकर का कनेक्शन करते हैं, उठाओ इसको। ये भी सही है। वो खराब है स्पीकर, दबाने से जो पकड़ रहा छोड़ दे रहा है ना। चूज करके अपने भागना वीडियो का लिंक अपलोड कर दो। दोस्तों, ये स्पीकर खराब है। एक स्पीकर हम दूसरा लगा रहे हैं। ये दूसरा वाला स्पीकर में वायरिंग उसमें मदरबोर्ड से। चलो यही लगा दो, चलो छोड़ो। यहाँ से इसको निकाल के
उसका वायर निकाल के इसी को स्पीकर को लगा दूँ। इसको रिपेयरिंग, इसका कॉपर वायर जो होता है ना वो अंदर से गल चुका है। तो उससे रिपेयरिंग हो जा रहा है, फिर आपको फाइनली हम दिखाते हैं। आप घर पे भी ऐसे आराम से कर सकते हो, इसमें कोई बड़ी बात नहीं होती है। दोस्तों हमने इसकी पैकिंग कर ली है, आप देख सकते हो। आपको मैं ऑन करके दिखाता हूँ। ये हमारा बोर्ड है, देखो। Bluetooth mode paired. ओके दोस्तों, आवाज़ बिल्कुल ओके है। तो वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।